हेलो दोस्तों, हमने आज बाइक के एच आर RC रिमोट कंट्रोल हेलीकॉप्टर जिनका कलर है बहुत ही प्यारा और अट्रैक्टिव येलो कलर और रेड कलर, और इन चारों हेलीकॉप्टर को एक साथ उड़ाएंगे और वो भी एक ही रिमोट कंट्रोलर से। अब देखना ये है कि ये चारों उड़ पाएंगे या नहीं, और इन चारों को एक एक करके हम सबसे पहले बाहर निकाल लेते हैं कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे हमारे चारों हेलीकॉप्टर उड़ने के लिए तैयार है और बस हमें एक रिमोट का बटन दबाना है। 1 2 3। ओ भाई ये क्या, ये तो वर्क कर गया यार।